तो राम राम जी, स्वागत है ताको हमारा एक और न्यू ब्लॉग में। तो आप पूछ गए भाई साहब, गुजरात राजस्थान बॉर्डर पर युद्ध कर लियो। राजस्थान बॉर्डर पार कर लिया आप गुजरात में एंट्री। तो चला अपना पंप पे, करामा अपनी रानी की टंकी फुल। तो आप चल और आप पूछ गया अपना पंप पे। तो यो अपनो पंप। तो आप करा लिया अपनी रानी की टंकी फुल। ये देख लियो नोजल लाग रही हो टंकी में। तो भर रहा अपनी गाड़ी में तेल, थोड़ा तेल वेल भरा और निकला आगे के लिए। तो राम राम, अपना चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए।